हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर प्रियंका आज फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल होम्यो केयर फॉर ऑल में। आज मैं आपसे डिस्कस करूँगी खांसी या कफ के बारे में कि कफ कौन कौन से टाइप के होते हैं, उसके क्या क्या सिम्टम्स होते हैं और उसकी होम्योपैथिक दवाइयाँ और कुछ घरेलू उपाय। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कफ क्या होता है। जनरली एक कफ एक सिम्टम माना जाता है, ना कि एक डिजीज है। किसी भी बीमारी को प्रदर्शित करने का काम करता है कफ, यानी कि खांसी। जैसे फीवर के साथ कफ हो सकता है। अगर किसी को ट्यूबरक्लोसिस यानी कि क्षय रोग है, उसमें कफ की प्रॉब्लम मिल सकती है। किसी को एलर्जिक प्रॉब्लम है तो उसमें कफ की प्रॉब्लम मिल सकती है। लेकिन अब मैं आपको बताती हूँ कफ कितने टाइप का होता है, कि किससे हमें पता चलेगा कि हमें कौन सा कफ है। सबसे पहले फर्स्ट कफ की बात करती हूँ मैं आपको, बलगम वाला खांसी मतलब वेट कफ। जब हमें बहुत ज़्यादा खरखराश वाली खांसी होती है तो उसे हम कहते हैं वेट कफ। दूसरा होता है ड्राई कफ, मतलब एकदम सूखी खांसी। और थर्ड होता है हमारा वूपिंग कफ, यानी कि कुकुर खांसी, मतलब कुत्ते वाली खांसी जिसे हम कहते हैं। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट कफ के लक्षण के बारे में बताती हूँ। वो है आपका वेट कफ, यानी कि बलगम वाली खांसी। जैसे कोई कफ बोल रहा हो, जैसे गले में हमारे खरखराश होती है, उसके साथ में हमारे चेस्ट में जब हम सोते हैं या उठते हैं बैठते हैं तब एकदम वीजिंग साउंड आती है। मतलब वो इंडिकेट करता है कि हमारे चेस्ट में कफ भरा हुआ है। जब हम कफ बाहर निकालते हैं तो ये एकदम पतले पानी जैसा भी हो सकता है या एकदम गाढ़ा भी हो सकता है। अगर कफ वाइट है तो ये दर्शाता है कि अभी फर्स्ट स्टेज है, मतलब प्राइमरी स्टेज है। यदि कफ येलोइश हो गया तो ये दर्शाता है कि कफ हमारा बहुत दिनों से हो रहा था, तो इसलिए वो सेकंड स्टेज में चला गया। कभी कभी कफ रेडिश कलर में भी होता है, तो वो इंडिकेट करता है कि कोई हमारी स्मॉल आर्टरी वो टूट चुकी है। उस कंडीशन में हमें ब्लीडिंग होती है कफ के द्वारा। उस समय हमें चेस्ट एक्सरे या अपनी जांच करवानी बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि जनरली ब्लड तभी आता है जब हमारी कोई आर्टरी टूटती है। अब मैं आपको बात करती हूँ आप लोगों से सेकंड कफ के बारे में, जिसे हम कहते हैं सूखी खांसी या ड्राई कफ। उसमें किसी भी प्रकार का बलगम नहीं आता। सूखी खांसी करते करते चेस्ट में या रिब्स में, मतलब पसलियों में पेन होने लग जाता है। और कभी कभी पेशेंट कंप्लेन करता है कि जब वो बहुत ज़्यादा खांसता है तो उसका टॉयलेट तक निकल जाता है। तो ये हो गया आपका ड्राई कफ। अब थर्ड कफ की बात करते हैं हम, वेट मतलब थर्ड कफ हो गया आपका वूपिंग कफ। वो जो वूपिंग कफ होता है आपका, उसे हम कहते हैं कुकर खांस, मतलब कुत्ते वाली खांसी। जैसे कुत्ते को धांस आती है उसी प्रकार से कंटिन्यू, मतलब 15 से 20 मिनट तक लगातार धांस वाली खांसी चलती रहेगी और वो भी ड्राई रहेगी। जनरली ये जो कफ होता है, जब हम लेटते हैं या सोते समय हमारी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, लेकिन इसमें किसी भी प्रकार का कफ नहीं होता। अब मैं आपको बताती हूँ इसकी तीनों की होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ बलगम वाली खांसी के बारे में, मतलब वेट कफ की कौन सी दवाई है। उसकी सबसे पहली जो मेडिसिन है वो है आपकी एंटीमोनियम टार्टिकम, मतलब एंटिम टार्ट 30। ये जो दवाई है बहुत यूजफुल है किसी भी प्रकार की बलगम वाले कफ में। मतलब यदि बलगम वाला कफ है और चेस्ट में उसकी आवाज़ आ रही है तो एंटीमोनियम टार्ट 30 सुबह दोपहर शाम लेनी है। आप फिर से नोट कर लीजिए, ये तीनों टाइम लेनी है और खाना खाने के बाद लेनी है। अब सेकंड ड्रग आती है आपकी सूखी खांसी के लिए, वो होती है ब्रायोनिया 200। ब्रायोनिया 200 में बिल्कुल ड्राई कफ होता है, लेकिन उस पर्सन को बहुत ज़्यादा चेस्ट में पेन होता है। यहाँ तक कि वो जो कोई भी अपना काम भी करता है उसके कारण भी उसको चेस्ट में पेन होने लगता है। वो जो सूखी खांसी होती है उसमें रोगी को बहुत ज़्यादा प्यास लगती है। तो ये हो गई आपकी ब्रायोनिया 200। ये भी सुबह दोपहर और शाम लेनी है 3 टाइम्स। अब आती है आपकी थर्ड ड्रग जो होती है वूपिंग कफ के लिए, मतलब कुकर खांस के लिए।
वो होती है आपकी ड्रोसेरा 30 ड्रग है। वो कुकर खांस की सबसे मेन ड्रग है, चाहे वो छोटे बच्चों में हो चाहे वो बड़े में हो। ये दवाई कुकर खांस को लगभग 15 से 20 दिन में ही ठीक कर देती है। ये जो हमारी जो दवाई है ये भी तीनों टाइम लेनी है, सुबह दोपहर शाम, ड्रोसेरा 30। फिर से आपको नोट करवाती हूँ फ्रेंड्स। अगर हमें बलगम वाला कफ है तो हमें एंटीमोनियम टार्ट लेनी है, वो भी 30 में। अगर हमें सूखा कफ है तो हमें ब्रायनिया 200 लेनी है। और यदि हमें वूपिंग कफ है मतलब कुकर खांस है तो हमें लेनी है ड्रोसेरा 30। फ्रेंड्स, अब बात करेंगे हम कुछ घरेलू उपायों के बारे में जिसके द्वारा हम अपनी बहुत सारी प्रकार की खांसी को कंट्रोल कर सकते हैं, या कुछ सावधानियां जो हमें खांसी के टाइम पे बरतनी चाहिए। चाहिए हमें एक साथ ज़्यादा क्वांटिटी में भी पानी नहीं पीना है, क्योंकि जनरली ज़्यादा क्वांटिटी में पानी पीने के कारण भी एकदम खांसी स्टार्ट हो जाती है। सेकंड है, हमें डेली रूटीन में 1 चम्मच शहद जरूर लेना है, चाहे वो किसी भी प्रकार की खांसी हो। थर्ड है आपका, हमें ज़्यादा तले भुने या गरिष्ठ भोजन नहीं खाना है उस टाइम पर। नेक्स्ट है, यदि हमें ड्राई कफ है या फिर वूपिंग कफ है मतलब कुकर खांस है, उस टाइम पे हमें किसी भी प्रकार की ड्राई चीज़ें, जैसे जो गर्म चीज़ें होती हैं, जैसे हमारे लौंग हो गया, ये हमारा जिंजर हो गया मतलब जिसे अदरक कहते हैं, अदरक है आपका, या काली मिर्च है, ये चीज़ें हमें नहीं लेनी है। जनरली हम सभी प्रकार के कफ में एक ही जैसी चीज़ इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ड्राई कफ में यदि हम ये चीज़ें लेंगे तो ये और हमारे कफ को सुखा देगी, जिसके कारण हमारा कफ वाली प्रॉब्लम लंबे समय तक चलती रहेगी और वो जल्दी से ठीक नहीं हो पाएगी। नेक्स्ट है, यदि हमें बलगम वाला कफ है तो उस समय हम 1 चम्मच शहद के साथ एक आपका आयुर्वेदिक चूर्ण आता है सीतोप्लादी चूर्ण, 1 चम्मच शहद के साथ उस सीतोप्लादी चूर्ण को मिलाकर यदि हम डेली रात को लें, उसके बाद लेकिन हमें पानी नहीं पीना है, क्योंकि पानी पीने से उसके बाद प्रॉब्लम अगेन रिपीट हो जाएगी। तो ये बलगम वाली कफ में या बलगम वाली खांसी में बहुत रिलीफ प्रोवाइड करता है। और हमें कफ में किसी भी प्रकार की खट्टी और ठंडी चीज़ें नहीं खानी है। थैंक यू फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सबको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आगे की वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक और शेयर करें। नमस्कार। प्लीज़ फ्रेंड्स, स्टे होम।